नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का हमारा विषय है निमोनिया। अगर आपके घर में किसी बच्चे को या बड़े को बार बार निमोनिया हो जाता है, जैसे कि अभी सर्दी की शुरुआत हो गई है, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, कुछ बड़े लोग भी ऐसे होते हैं जिनको बार बार सर्दी लग जाती है, बार बार निमोनिया हो जाता है। वो 1 महीना ठीक रहते हैं, उसके बाद उनको निमोनिया हो जाता है, खांसी हो जाती है, फिर 1 महीना ठीक रहते हैं, फिर निमोनिया हो जाता है। तो ऐसे लक्षणों को हमेशा के लिए ठीक करने के लिए मैं आज का ये वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों, अगर आपके परिवार में ऐसा कोई सदस्य है, ऐसा कोई बच्चा है जिसको बार बार निमोनिया हो जाता है, उसके फेफड़े के अंदर इन्फेक्शन बार बार हो जाता है, तो आज का ये वीडियो मेरा पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि कुछ ऐसी चुनिंदा होम्योपैथिक दवाई आपको बताने वाला हूँ जिससे आपके बच्चे की, आपके परिवार के किसी भी सदस्य की ये समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन करूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ साथ दोस्तों बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, अगर परिवार के किसी भी सदस्य को बार बार निमोनिया हो रहा है, शें की आवाज़ छाती से आती है, जब वो सांस लेता है तो शें की आवाज़ आती है, तो ऐसे लक्षणों में इपिकॉक होम्योपैथिक दवाई बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, इपिकॉक को 30 पोटेंसी में इस्तेमाल करना है। अगर छोटा बच्चा है, उसकी उम्र 10 वर्ष से कम है, तो 2-2 बूंदे दिन में 3 बार दीजिए। अगर बड़ा कोई आदमी है तो उसको 4 से 5 बूंदे दिन में 3 बार दीजिए। तो अगर आपको सीटी जैसी आवाज़ छाती से आ रही है, शें की आवाज़ छाती से आ रही है, सोते समय आ रही है या दिन में आ रही है, तो ऐसे लक्षणों में निमोनिया को ये दवाई बिल्कुल ठीक कर देगी। इपिकॉक 30 पोटेंसी में हमें इस्तेमाल करना है। दोस्तों, आप इस दवाई को लगातार 1 महीने तक इस्तेमाल करें तो समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों, दूसरा लक्षण ये होता है कि छाती से घड़ घड़ की आवाज़ आती रहती है। जब बच्चा श्वास लेता है तो छाती से घड़ घड़ की आवाज़ आती है, जैसे बलगम छाती के अंदर भरा हुआ हो लेकिन वो बाहर नहीं निकल पा रहा हो। जब बच्चा खांसता है तो छाती के अंदर से बलगम की आवाज़ आती है। तो ऐसे लक्षणों में आपको एंटिमटार्ट यूज करना है। एंटिमटार्ट को आप 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम को बच्चे को दीजिए, तो उसके छाती से पूरा बलगम साफ हो जाएगा और दोबारा फिर कभी बलगम नहीं होगा। तो दोस्तों, इस प्रकार मैंने 2 दवाइयों के बारे में आपको बताया। जो आपको शें की आवाज़, सीटी जैसी आवाज़ छाती से आ रही है, श्वास लेने में आ रही है, तो इपिकॉक 30 पोटेंसी में दीजिए। अगर घड़ घड़ की आवाज़ छाती से आ रही है तो आपको एंटिमटॉट 30 पोटेंसी में देना है। इसके बाद दोस्तों, जब लक्षण पूरी तरीके से ठीक हो जाए, यानी जब निमोनिया पूरी तरीके से ठीक हो जाए इन दवाइयों के द्वारा, उसके बाद में आपको एक खुराक बेसिलिनम की देकर छोड़ देना है। यानी एक खुराक बेसिलिनम 1 ml आपको लेना है। लेकिन एक ध्यान रखें कि ये एक खुराक आपको अगर बच्चे को दे रहे हैं तो उसकी उम्र 6-7 वर्ष से ऊपर होनी चाहिए। बड़े को लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बच्चे को अगर दे रहे हैं तो 6-7 साल से ऊपर उसकी उम्र होनी चाहिए। तो बेसिलिनम की एक खुराक निमोनिया को हमेशा के लिए ख़त्म कर देती है। तो दोस्तों, इस प्रकार आप इन दवाइयों के द्वारा निमोनिया से हमेशा के लिए मुक्ति पा सकते हैं। तो दोस्तों, मेरे चैनल हेल्थ इंडिया पर मैं यही प्रयास करता हूं कि आपको बीमारियों की बेस्ट होम्योपैथिक दवाइयों का सुझाव दे सकूं। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक नहीं किया है। और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है, हमारे वीडियो पसंद आते हैं, तो लाइक ज़रूर किया करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। आप सभी दोस्तों का पुनः एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आपको मेरा नमस्कार।